सो फिलहाल मैं हूँ अभी आनंद विहार टर्मिनल रेलवे स्टेशन पे और यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्राउड है क्योंकि 2 दिन बाद छठ पूजा है और यहाँ से लोग बहुत आ भी रहे हैं और जा भी रहे हैं। वैसे मोस्टली लोग बिहार के हैं तो इधर से जा ही रहे हैं क्योंकि यहाँ से शपथ क्रांति एक्सप्रेस डिपार्चर होने वाली है। और यहाँ पे एक टेंट भी लगा रखा है, जो भी छठ पूजा जिनका ट्रेन थोड़ा लेट है या लेट आएगी तो वहाँ पर आप वेट कर सकते हो। तो आप देख सकते हो ये कि कुछ ऐसा व्यूज़ है आनंद विहार रेलवे स्टेशन का।